हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है इजी कुक विथ मी। हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से स्वागत है। तो आज हम बना रहे हैं काढ़ा हमारी दादी परदादी के तरीके से, उनके बताए हुए तरीके से हम काढ़ा बनाएंगे। तो हम ये काढ़ा जो सर्दी खांसी जुकाम, आपके गले में इन्फेक्शन है, खराश है या आपको कफ अटक रहा है, कफ बहुत ज़्यादा हो गया है, तो ये सभी के लिए काढ़ा जो है ये बेस्ट है। तो आप इस तरीके से काढ़ा बनाइए, दिन में 2 बार कीजिए, आपको ज़रूर इस काढ़े से फ़र्क पड़ेगा। तो चलिए हम देखते हैं हमें काढ़ा कैसे बनाना है। तो फ्रेंड्स, सर्दी खांसी जुकाम के लिए हमें जो काढ़ा बनाना है इसके लिए देखते हैं हमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स चाहिए। तो यहाँ पे मैंने 20 से 25 जो है तुलसी के पत्ते लिए हुए हैं। यहाँ पे मैंने 2 लौंग लिए हैं। यहाँ पे 3/4 चम्मच जो है वो मैंने अजवाइन लिया है। यहाँ पे मैंने आधा चम्मच जो है अदरक को काट कर लिया हुआ है। अदरक को मैंने रफली काट के आधा चम्मच लिया है। यहाँ पे मैंने 3/4 चम्मच जो है हल्दी पाउडर लिया है और 1 टुकड़ा मैंने गुड़ का लिया हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने 1 टुकड़ा जो है गुड़ का लिया है। यहाँ पे हम 2 गिलास पानी के लेंगे। तो यहाँ पे हमने सारे इंग्रेडिएंट्स देख लिए हैं, हमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स चाहिए। तो अब हमें कैसे बनाना है वो हम देखते हैं। तो सबसे पहले मैं एक पतीला लूंगी, इसमें हमारे 2 गिलास पानी के जो है वो डाल दूंगी। मैंने 2 गिलास पानी जो है पतीले में डाल दिए हैं। अब हम इसे उबालने के लिए रख देंगे। तो गैस की फ्लेम को ऑन करूंगी मैं और इसके ऊपर ये पतीला रख दूंगी। यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम को ऑन करके पतीले को रख दिया है। हम पानी को अच्छी तरह से उबलने देंगे। हमने 2 गिलास पानी लिया है, उसमें से बस 1 ही गिलास जो है हमारा काढ़ा बन के तैयार होगा। यहाँ पे हम पानी उबलने तक का वेट करेंगे, बाद में हम हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स जो है वो डालेंगे। यहाँ पे हमारा पानी जो है थोड़ा बहुत उबलने लगा है। आप देख सकते हैं हमारा पानी जो है उबल रहा है। अब हम इसमें लौंग डालेंगे सबसे पहले। तो हमने जो 2 लौंग लिए हुए थे, बड़े लौंग, वो डाल दूंगी मैं इसमें। अब डालेंगे हम अजवाइन। अब हम इसमें डालेंगे हमारा अदरक जो था, हमने काट के रखा हुआ था अदरक को, वो। अब मैं इसमें तुलसी के पत्ते डाल दूंगी। हमने तो जो तुलसी के पत्ते धो के रखे हुए थे ये सब मैं इसमें डाल दूंगी। हमें तुलसी के पत्ते धो के ही लेने हैं। यहाँ पे मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स डाल दिए, लेकिन सिर्फ मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर और गुड़ को नहीं डाला है। आप देख सकते हैं। तो गुड़ और हल्दी पाउडर हमारा जब आधा हमारा पानी रह जाएगा, हमने 2 गिलास पानी डाला है इसमें, तो जब हमारा काढ़ा बन के तैयार हो जाएगा 1 गिलास, बाद में हम गुड़ और हल्दी पाउडर को डालेंगे। अभी नहीं डालना है हमें। पानी को हम अच्छी तरह से उबलने देंगे और पानी को हम आधा कर लेंगे। हमने 2 गिलास डाला है, उसमें से हम 1 गिलास पानी कर लेंगे। बाद में ही हम इसकी गैस की फ्लेम जो है वो ऑफ करेंगे। इस काढ़े में तुलसी है, अजवाइन है, अदरक है। इस सब के कारण जो है हमारा कफ जो है वो काफी हद तक कम हो जाता है। हमें कफ, जुकाम, सर्दी या खांसी है तो
इस काढ़े से हमें बहुत ही राहत मिलती है। इस काढ़े को आप आपके गले में इन्फेक्शन हुआ हो, जब हमें कभी कभी जो है हमें सर्दी होने पर गले में इन्फेक्शन हो जाता है, हमारा गला जो है छिलने लगता है, तब भी आप इसे बनाकर दिन में 2 बार पी सकते हैं। इससे आपको काफ़ी हद तक राहत मिल सकती है। यहाँ पे हमारा पानी जो है ऑलमोस्ट आधा हो चुका है। हमने 2 गिलास पानी लिया था, वो 1 गिलास में हो गया है उबल कर। अब हम इसमें हमारा गुड़ जो है वो डाल देंगे। यहाँ पे मैंने जो गुड़ लिया था वो मैं इसमें डाल दूंगी और थोड़ी देर के लिए, जब तक हमारा गुड़ पूरी तरह से पानी में घुल नहीं जा रहा, तब तक हम इसे उबाल लेंगे। बाद में हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा काढ़ा जो था वो आधे से भी, हमारा 2 गिलास था उसमें 1 गिलास ही रह गया है। अब हमने काढ़े को जो बंद करके गैस की फ्लेम पर से उतार लिया है। अब हम हमारे गिलास में हमारा जो हल्दी पाउडर बाकी था वो डाल देंगे। अब इसमें ही हमारा काढ़ा जो है वो छान लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने पूरी तरह से काढ़े को जो है छान लिया है गिलास में। ये हमारा काढ़ा जो है बनकर रेडी हो चुका है। हमें इसे हल्का गुनगुना हो जाने पर पीना है, इसे ठंडा पूरी तरह से नहीं होने देना है। हम हल्दी को एक बार चम्मच से मिक्स कर लेंगे काढ़े में। अब हम काढ़े को हल्का गुनगुना जो है कर लेंगे, बाद में हम इसे पिएंगे। और इसे एक ही बार में पूरा नहीं पी जाना है, इसे थोड़ा थोड़ा करके पीना है, ताकि जो है इसका जो फायदा है वो हमें पूरी तरह से मिले। हमें एक ही बार में इसे नहीं पी लेना है, थोड़ा थोड़ा करके हम पिएंगे। इसे थोड़ा मुंह में लेंगे, बाद में धीरे धीरे इसे पिएंगे। और ये हमारे जो तुलसी के पत्ते, अदरक और अजवाइन और लौंग जो ये सब इसमें पड़े हुए हैं, हमने जो काढ़े का पानी जो था काढ़ा निकाल लिया है, बाद में जो बचे हैं उसे आप एक बार और काढ़ा बना सकते हैं। इसमें बस आपको गुड़ और हल्दी का पाउडर डालने की ज़रूरत पड़ेगी। आपको इसे दो गिलास पानी में उबाल कर 1 गिलास रह जाए तब आप इसे छान कर पी सकते हैं। तो हमारे इतने इंग्रेडिएंट्स में 2 बार हमारा काढ़ा जो है बनकर तैयार हो जाएगा। सिर्फ हमें गुड़ और हल्दी पाउडर को दूसरी बार लेना पड़ेगा। तो आपको थोड़ा सा भी सर्दी, जुकाम, खांसी या तो फिर गले में इन्फेक्शन कुछ भी ऐसा लगे कि हमें ऐसा हो रहा है, तो आप ये काढ़ा बना के दिन में 2 बार पिए। तो इससे आपको 1 से 2 दिन में ज़रूर फर्क नज़र आएगा। ये काढ़ा टेस्ट में थोड़ा बहुत आपको कड़वा लग सकता है, लेकिन इसके फायदे जो हैं बहुत सारे हैं। आप एक बार इसे बनाइए और पिए, आपको पता चलेगा कि आपको दवाई लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ओके फ्रेंड्स, बाय, थैंक यू।